Assalamualaikum class. How are you class? चलिए, आज हमारी एक्टिविटी का टॉपिक क्या है? What is coughing? And what is sneezing? Okay. ये किस वजह से होती है? कफिंग और स्नीजिंग किस वजह से होती है? क्या हो रहा है आजकल? सर्दी से। क्या हो रहा है अदर? सर्दी हो रही है, मौसम चेंज हो रहा है। और जब बच्चे बीमार हो जाते हैं, कुछ गलत खा लेते हैं, तो उनको कफिंग एंड स्नीजिंग शुरू हो जाती है। आज हमारे पास मॉडल है। हमने आज के टॉपिक को डिज़ाइन किया है कफिंग एंड स्नीजिंग। हमारे पास एक मॉडल है जिस पे हम दिखा रहे हैं कि कफिंग एंड स्नीजिंग करते वक्त हमारे माउथ से कुछ जर्म्स रिलीज होते हैं और हवा में फैलते हैं। इनको रोकने के लिए हमें टिश्यू पेपर यूज़ करना चाहिए, रुमाल यूज़ करना चाहिए, और सबसे बेहतर चीज़ ये होती है कि हम एक मास्क वियर करें, जिस तरह मैं इस मॉडल को वियर करवा रही हूँ। वियर अ मास्क, ताकि हमारे जो माउथ से निकलने वाले जर्म्स हैं वो हवा में नहीं फैलें और दूसरे बच्चे, दूसरे लोग इन जरासीम से इन्फेक्टेड होने से बचे रहें। अब हमारे पास इन सब चीज़ों से, कफिंग एंड स्नीजिंग से बचने का सबसे आसान तरीका है कवर योर फेस with a hanky when sneezing और coughing। अगर हमारे पास मास्क मौजूद नहीं होता, अगर हमारे पास मास्क मौजूद नहीं है, तो हम क्या करेंगे कि हम इस मॉडल को देखेंगे कि वो अपने माउथ को रुमाल से या हैंकी से कवर करे। देखें, अब इस तरीके से हमारे मॉडल ने अपनी फेस को, माउथ को रुमाल और हैंकी से कवर किया है। क्या आपके पास भी एक रुमाल है? टिश्यू है? अगर आपको खांसी आए तो आप क्या करेंगे, पहले मुझे बताएं। नो, कवर योर फेस विद द हैंकी When sneezing or coughing। बिलाल आप बताएं क्या करें? Cover your face with the hanky when sneezing or coughing। अदन आप बताएं। Cover your face with the hanky when sneezing or coughing। कफिंग। चलिए, अब आपके पास एक टिश्यू है, तो अपने फेस को मुझे कवर करके बताएं कैसे कवर करते हैं फेस व्हेन स्नीजिंग और कफिंग। यस, इससे क्या होता है? जर्म्स नहीं फैलते, हमारे इर्द गिर्द जर्म्स नहीं फैलते। कवर योर फेस